आज एक सीपीयू आया था अपग्रेड के लिए, लेकिन कस्टमर का बजट बहुत कम था। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो। डेस्कटॉप ओपन करके उसका मदरबोर्ड चेक किया तो उसमें 128 जीबी का एसएसडी अपग्रेड करेंगे, एक 2 जीबी का रैम अपग्रेड करेंगे और एक वाईफाई अडेप्टर लगाएंगे। तेरे पास कोई और रास्ता है? एसएसडी के 2 स्क्रू लगा दिए, रैम भी लगा दी और वाईफाई अडेप्टर भी लगा दिया। विंडोज इंस्टॉलेशन भी हो गया और सभी सॉफ्टवेयर भी डाल दिए।